Welcome, sir. Thank you very much for your time. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you very much for your time. Thank you. Thank you very much. Pritam ji has said many things about me. The first thing is more important, or the most important thing that he said, that I'm basically a teacher. And started my teaching career long back, 1959. So, there are so many things that I want to share with you. And I'll see how much I am able to do. And I'll do only up to the extent where I am satisfied that yes, I've done it. Rest, of course, we'll be meeting many more times. This is not the only workshop. So, my area of specialization, of course, accountancy is there, but over the years, projects, accountancy projects were introduced in 2003. Since then, I've been working for first 3 years for CBSE, and then, of course, of my own, bringing new ideas. And the way the project should be prepared. That was one area which is very dear to me. And I always prepare a new project for my new workshop. And the other area has been voucher-based bookkeeping. There were only two approaches earlier. One was based on journal, from journal to ledger, and from ledger to trial balance. That was one approach. Second one was, which we call direct approach, that is cash book, purchase book, sale book, return, inward, outward, VR, ET, all these subsidiary books, they are straight away posted to ledger, and then we reach the trial balance. There is a third one also, and which is extensively followed in small business houses, which I visited in various mandis to find out from there how they maintain the accounts. And I was surprised that they were not following any of these. They were following the voucher books. So I worked on that when Father Kolankar was the chairman of CBSE. I gave a presentation before him. He said, go ahead, change this system, make it at least more acceptable and utility based for the students, so that when they are out of the school, they get a job. Even now, I find BCom honor students, when they pass out, if I ask them to prepare a voucher for a rent, prepare a voucher, they say rent account debit to cash is fine, but voucher for rent. Even our computers accept only vouchers these days. So a voucher based, it eliminates journal at all. It is based on three vouchers, debit voucher, credit voucher, and transfer vouchers. Their posting, that is very interesting. And the other day, somebody told me that when I was saying that a new topic has been introduced in the CBSE table, and the teacher immediately tells me, sir, only the theory is there. Only the theory is there. I said, well, for the students, it may be theory, but the teacher must know how to record the accounting part of it. So similar is the case with the vouchers. Voucher, we tell them only three, but the next part was so wonderful that when I went to see how these businessmen or business houses make a record, they had a day book. All vouchers were posted in the day book. And in some cases, I found the debit side on
not left hand side, right hand side. Surprising. Debit side of the table on the right hand side, and we have, our students will not accept this. And they will not get a job. They will say, okay, you please excuse us. We need somebody who accepts how the accounts are maintained. We are maintaining these accounts in just 3 years. So that what we teach them, post a journal and the debit side on the left, when we post debit and credit side of cash flow into ledger, we change the side, right? We change the side. Something written in sales account on the debit side of the cash book goes to the sales account on which side? And they say, no, our system is, we have changed the side of the debit. All debits will go on the debit and all credits will go on the credit. We have a left hand drive in India, and in America it is a right hand drive, and it is not that more accidents take place there and less accidents take place. System is working there for years. So this system of debit, then of course somebody objected to it. I said, okay, you don't use debit, you say payment and receipt side. Payment side on the right hand side is okay, and receipt side on the left side is okay. So posting into the debit or receipts and payment book, whatever it is, then it is posted into ledger, and the students pick up in a wonderful way, conceptually correct, and they reach the same trial balance as from approach 1 and 2. These have been the areas of my interest today. So today you are here. Perhaps you have been told also, I'm going to talk in this session about the changes in the Companies Act 2003. Before that it was Companies Act? Yes. 195. Remember? But I will talk about only changes relevant to us as teachers of accountancy from class 12. So, itna time nahi hai, to sari cheez kare. Anyhow, wherever it is possible, I will refer, give a running reference, and then leave it to you to study further. But there are some minor changes, just as I once referred to right now. Section 78 has become 70. ऐसी बातें आई. सेक्शन 78 हैज बिकम 50. हैव यू डन इट? देन वी हैव सेक्शन 79. यू रिमेंबर व्हाट इट वाज? इट वाज शेयर इशू एट डिस्काउंट. कंडीशंस ऑन व्हिच दी शेयर्स आर टू बी इशू एट डिस्काउंट. नाउ इट इज सेक्शन 53 व्हिच बैन्स द इशू ऑफ शेयर एट डिस्काउंट. बस One marker will come definitely on this. What does section 52 deal with? What does section 53 say? Important, most important decision taken, that no issue of shares at discount now. Absolutely no issue of shares of discount. These are the minor things, minor changes. Another change is regarding interest on calls and arrears and calls in advance. It has been doubled. Cars in areas and cars in the shapes are at the end. Almost the table F of the article of association given in the company deck. It is at later stage. You just listen to me, please. Interest rate is doubled. Cars in areas, the company receives from them interest on areas. It used to how much? 5%. But you don't have to say 5. Let them say it is 10%. It is 10%. And now in advance, it is 12%. It has been doubled. So these were the minor changes. Now I come to the major ones, which will require some time. This is redemption of debenture redemption reserve. Now,
The debentures are issued by the company to raise long-term funds. And on the expiry of the term, the money is refunded. What is the source of this money which is paid back to the debenture holders? Source of these funds. You borrow from the public. You borrow it, put the money in the envelopes and put it in the locker. This is not a purpose for it. And the same money is paid back. This is bullish. This money is invested. Invested in such a way that there is a return. And if the money is returned out of the profits, that is the best source. But there are so many claimants for the profit. When there is profit, shareholders also feel happy that some dividend will come to us. Or there is management, it may take decision that some part of the profit be brought back for expansion and other things. So best source of refund or repayment of debenture, the best source is profits. We have to ensure that we make payment to the debenture holders out of the profits, and the payment is to be made from cash, and cash is on the asset side and profits are written on the liability side. 99% Nikhil. The correct answer was both. It is both an asset. Ye baat pakki tarah sun. Dekhna hai kisi ne mujhe poochte hain. Abhi poochte the. Ab poochte hain. Reference ji, what is the source of your information? Like a William Pickles. Study William Pickles. The Gita on accountancy, Bible on accountancy. William Pickles. That's what I refer to whenever I have a doubt. And it goes. Now when we sell our stock, stock is on the asset side. Say yes. Yes. Stock is on the asset side. We sell a stock worth 1,000 for 1,500. So stock is replaced by 1,500 cash. It includes profit. Ye baat samjha. And profit is first an asset. It becomes a liability only on 31st of March. 365 days taale mein rakhte hain usko. Theek hai? So, अगर ये नहीं समझ आएगी तो माई डियर क्लीग्स टीचर्स ये नहीं पता लग सकता कि प्रॉफिट में से कैसे कम. वी हैव ए प्रॉफिट ऑन द एसेट साइड एंड वी हैव ए प्रॉफिट ऑन द लायबिलिटी साइड ऑल्सो. अर्लियर यूज टू प्रॉफिट एंड लॉस कम नाउ यस स्टेटमेंट ऑफ. We say, some people say surplus, some say balance is one the same. So that is there on the liability side, fine, accept it. From there we will create a reserve on the liability side, reduce that surplus and we have a reserve. And on the asset side we have the same profit. Usme se thoda paise utha ke investment pe. No? Aise se na. So therefore, in this here are venture redemption reserve. There is thodi si technical, but I will try to make it interesting. This is subsection 4 of section 71. Main section is 71. Isko refer karna. Yes, it is there. Main section is 71. This section 71, padke dekho jara. Prescribes that a company
इशूइंग डिबेंचर, जिसने डिसाइड कर लिया एक डिबेंचर इशू करने, ये डिसाइड कर लिया कि डिबेंचर इशू करने इशूइंग, तो ये साथ की साथ ही फैसला हो गया कि डीआरआरपी करना। लायबिलिटी साइड में जो सरप्लस पड़ा हुआ है उसमें से बना द कंपनी इशूइंग शेयर्स, इशूइंग डिबेंचर्स, उसने डीआरआर बनाने। तो जब बनाने हैं तो पहले ये सोचेंगे ना कंपनी प्रॉफिट है नहीं, इफ नॉट प्रॉफिट ऑफ द करंट ईयर दे बी आउट ऑफ, इसी बात है प्रॉफिट होने चाहिए, प्रॉफिट के बगैर गुजारा नहीं, am I right? So, ये पहला पढ़ लीजिए आप, आउट ऑफ प्रॉफिट अवेलेबल फॉर डिविडेंड, डिविजिबल प्रॉफिट, सब कुछ काट काट के गवर्नमेंट का हिस्सा दे के टैक्स दे के जो बचे उस प्रॉफिट में से देने। The amount related to DRR shall not be used except for, so no DRR is required for, ये नोट कर लो, no DRR is required for debentures issued by AIFI, बस ये है, regulated by RBI and banking companies, so no DRR is required for debentures issued by All India financial institutions regulated by RBI and banking companies for both, ये both आ गए ना, public issue and हाँ ये both, कौन सी ये ऊपर वाली दो, for other financial institutions DRR will be as applicable to a non-banking finance companies, वो non-banking finance company के लिए number next है, ठीक है, चिट फंड जो है ना, चिट फंड जो है non-banking finance companies, DRR will be 25% of the value of debentures issued through public issue and no DRR on debentures issued for price. Any difference आ गया? इतना थोड़ा सा, one marker है, paper set करो, बता लो कि ये पूछ रहे हैं, अपने आप रखेंगे, आप 5, 7, 8 नंबर के आते हैं one marker, और ये होते हैं वन मार्क, और इस बार तो नहीं चीज आई, चेंज आई है, इसमें तो वो करेंगे जरूर। देन फॉर ऑल अदर कंपनी इंक्लूडिंग मैन्युफैक्चरिंग एंड, पहले ये इंफ्रास्ट्रक्चर इसलिए लिख दिया, अदरवाइज फॉर ऑल अदर कंपनीज कर दिया तो इसकी जरूरत ही नहीं थी, आई थिंक पिछला कंफ्यूजन दूर करने के लिए। यस For all other companies including manufacturing and infrastructure companies, DRR will be 25% of the value of the debenture issued. It is value of the debentures issued. Okay? Then C, next. Every company which is required to, this is rule C, and DRR shall own or before 30th of April in each year invest or deposit a sum not less than, तो देखो ये दो आ गए ब्रदर, अब आप भी ख्याल रखना हम भी देखते रहेंगे, ये दो तो है एक्ट में 25 and 15 25% year, okay, that is on the liability side फ्रॉम सरप्लस स्टेटमेंट ऑफ, उसमें से निकाल कर दिया, यू मीन टू से फ्रॉम द लास्ट ईयर सरप्लस का, आप समझे, ये एक अवेयरनेस है हमको इंडस्ट्री को कि आपके पास जीरो नहीं होने चाहिए पैसे, पैसे होने चाहिए इन सम। अच्छा एक और चीज आगे आगे यही खत्म नहीं है बात, नॉट लेस देन 15 ऑन द 15 ऑफ द अमाउंट The debentures are maturing during the year. अगर debentures mature 1000 के हो रहे हैं during the year, any time during the year, so it is only 15% of that account. 15% of profits. 15% of, at no time it should fall below 15%. आपने redeem कर दिया 31st of December को,
रिडीम कर दिए, वो पैसा यूज कर लिया, उसमें जीरो हो गए, ठीक है। देन इट इज द टोटल अमाउंट, टोटल अमाउंट ऑफ द डिबेंचर, सम वर मैच्योरिंग ऑन 31st December, सम वर मैच्योरिंग ऑन 31st ऑफ जनवरी, अदर्स ऑन यू नो 15th ऑफ फरवरी एंड सो ऑन। इट इज द टोटल अमाउंट दैट इज कंसर्न, ओके, सो दैट्स फाइन। आई थिंक maturing during the year ending 31st March of the next year. Next year is the same, 14 and 15, right? Now, ये है पैसा कहाँ जमा करना। एक है बड़ा आसान काम, और आप बच्चों को वही कह दो, फिक्स डिपॉजिट, और फिक्स डिपॉजिट कहीं गिरवी नहीं रखना, उसके अगेंस्ट कोई लोन ना ले लिया हो, ये भी लिख दिया है के अंदर, अंडरलाइन कर लो, फिक्स डिपॉजिट इन एनी शेड्यूल में फ्री फ्रॉम एनी चार्ज और लिया, क्लियर, सो दैट ऑन द डेट ऑफ रिडेम्पशन दिस मनी इज देयर। नेक्स्ट इज इन अनएनकंबर्ड, अनएनकंबर्ड इज ऑल्सो फ्री फ्रॉम एनी चार्ज एंड क्लियर, अनदर वर्ड फॉर द सेम, बट नॉट विद द बैंक सिक्योरिटी, अदर सिक्योरिटीज ऑफ द सेंट्रल बैंक। ये मैंने दो लिखे हैं, एक दो और भी हैं, but these two are to my mind something which should be all over chips. The amount invested shall not be used for any other purpose except for the redemption of the debenture. Machine ki zarurat pad gayi, chalo isi paise se khareed lete hain, nahi karna ye kaam, and ye hai rules, no? These are rules. मैंने पढ़ा है सेक्ट में, इनकी इन्फ्रिंजमेंट पनिशेबल वेरी सीवियरली। कोई ये समझे कि सेक्शन नहीं है, कंपनी एक्ट का सेक्शन नहीं है, कंपनी एक्ट में लिखा हुआ, दे आर पनिशेबल, इन्फ्रिंजमेंट टू द रूल्स इज पनिशेबल एज सीवियरली एज एनी इन्फ्रिंजमेंट ऑफ द सेक्शन ऑफ द। तो रूल्स को कोई घटिया नहीं मानना किसी ने, ओके। देन फिक्स डिपॉजिट इन दोनों को टिक कर लो। थर्ड इज दिस अमाउंट शुड नॉट बी यूज्ड फॉर एनी अदर पर्पस एक्सेप्ट फॉर रिडेम्पशन। हाँ, ये है नेक्स्ट पेज का, ये भी और इंपॉर्टेंट। एनी हाउ, सो दैट इज द सिक्योरिटी। इफ ए डिबेंचर इज गोइंग टू बी कन्वर्टेड इन टू शेयर कैपिटल, वो तो फिर ठीक है, होगी सिक्योरिटी। सो देन इज ओनली रिक्वायर्ड फॉर नॉन वोल्टेबल पोर्शन, ये वन मार्क है। डीआरआर इज रिक्वायर्ड ओनली फॉर नॉन कन्वर्टेबल पोर्शन, ठीक है। देन इट मस्ट बी इंश्योर्ड दैट द अमाउंट रिमेनिंग इन्वेस्टेड शैल नॉट बी एट एनी टाइम फॉल बिलो 15% ऑफ द फेस वैल्यू ऑफ द डिबेंचर्स मैच्योरिंग ड्यूरिंग द ईयर एंडिंग मार्च 31 ऑफ द ईयर। The amount credited to DRR, the amount credited to DRR shall not be used for by the company except for redemption of debentures. अच्छा, ये next है interest on calls in arrears, I have already told you. Number of partners. कितने थे? 12 हैं। क्या था वो भूल जाओ। अगेन एक्ट सेज एक्ट, नाउ पार्टनरशिप एक्ट इज अ साइलेंट ऑन दिस। पार्टनरशिप एक्ट ओनली सेज टू और मोर, पार्टनरशिप एक्ट कहता है टू और मोर। उसने कोई अपर लिमिट लगाई, अपर लिमिट हैज बीन पुट बाय द कंपनी एक्ट, पहले 1906 वाले ने लगाई थी, तो बैंकिंग और नॉन बैंकिंग कंपनी वाली है ना, वो भूल जाइए, अब खत्म कर दिया। सबके लिए 100 एक्ट 2013, उसके अंदर रूल बनाए रूल 10, दिस इज रूल 10 एक्ट का सेक्शन है 464, ये याद रखना है। 464 सेज 100 एंड रूल 10 ऑफ द कंपनी मिसलेनियस रूल्स
किताब बोलो ना कंपनी एक्ट की, उसमें मिसलेनियस रूल्स के बाद और कोई रूल है ही लास्ट में ये दिए हुए, और उसके अंदर लास्ट रूल है ये तो रूल 10 ऑफ द कंपनी मिसलेनियस रूल 240 पुट्स द लिमिट एट 50। ये कुछ भी अगर गलत लिखा हुआ है तो मेक इट, मेरे पास 10 लिखे हुए थे, आपके पास शायद 100 वाला था, लेकिन एक्चुअली ये है 50। प्लीज मेक ए करेक्शन बोल्डली। No member in a private company should be, number of members should in private company should be minimum 2 and maximum another change. One marker है सारे, आप देखना कि ये question paper कितना NC आएगा, भरा हुआ होगा। 2 or more members holding share jointly, husband wife के नाम share है तो 2 member नहीं करे जाएंगे, 1। In case of a public limited company, the minimum number is 7, no upper limit. अच्छा ये है corporate social responsibility CSR, corporate social responsibility। ये आप सब जानते हैं what is corporate business responsibility को डाला जाता है। So now the act has put मिनिमम लिमिट ऑफ 2% ऑफ द एवरेज प्रॉफिट ऑफ लास्ट 3 years प्रीसीडिंग 3 years, उनका एवरेज प्रॉफिट उसका 2% मिनिमम। कोई ज्यादा करने चाहे तो ओके, बट दिस मस्ट बी देयर, ओके। एंड द नेक्स्ट इज दिस वुड बी द लास्ट आइटम, बिकॉज आई हैव मेनी थिंग्स टू से, लेकिन आपको बताया था कि टाइम नहीं है। सेल ऑफ फोरफीटेड शेयर, इधर देखो सब बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। सिलेबस पढ़ा आपने, रेज हैंड्स। हाँ हाँ करो ना, सबने पढ़ा ना सिलेबस। उसमें कैपिटल रिजर्व कहीं नहीं लिखा हुआ, स्टिल वी पास द एंट्री शेयर फोरफीटेड अकाउंट डेबिट टू, और उसका एक नंबर भी लिखा हुआ नहीं, इट इज इंप्लाइड, ठीक है। अब ये देखो द एक्ट आर्टिकल 3 ऑफ द टेबल एफ प्रिस्क्राइब दैट द फोरफीटेड शेयर्स मे बी सोल्ड, इशूड नहीं लिखा, इशू करने के लिए प्रोस्पेक्टस इशू किया जाता है, ये जो करते हैं हमने इशू ये वर्ड ही करता है। दिस इज रीसेल प्रैक्टिकली All disposed of by the board of directors, ठीक है ना, हम करते हैं, कैपिटल रिजर्व भी करते हैं इसी के अंदर। एक चीज और आई है, मैंने तो पहले बढ़ देखी है कि बोर्ड फोर फीचर को कैंसिल भी कर सकता है। नेक्स्ट एंट्री, why was it cancelled? Because लोग पैसे देने को तैयार है, पहले कितनी होती थी, आई थिंक इट वॉज 25% doubtful, whatever it is, but now it is 5%. 5% is 5%. It was earlier 5%, now it's also 5%. Anyhow, it was there in my mind. Application money not to be less than 5% of the face value of the shares, and if application money is not fully received up to the due date, ये एक नई चीज़ है, up to the due date, it will be refunded within 15 days. It has to be refunded within 15 days from the closure of the issue. Otherwise, interest at the rate of 15% will be paid. अच्छा भाई यहाँ पर I have to wind it up. एक ये area है ESOP का, ये नया course में आया हुआ है। इसकी दो चीजें आपने सीखनी है, एक तो what it is, वो तो बड़ी सिंपल बात है, the employees, even directors,
they get shares of the company at a very, very less price. Okay? हाँ जी एक कटिंग है मेरे पास हैव यू हर्ड ऑफ दिस स्नैप क्या कहते हैं इसको स्नैप डील सुना है आपने हाथ खड़े करो हाँ वेरी गुड ये ई कॉमर्स का साइट है ना ये कटिंग है उसके पास 4000 एम्प्लॉई है पिछले साल 1200 थे 1200 Out of 4,000, 1,200 employees got ESOPs. बात खुशी की है ना उनके लिए. Why do they give it? To retain the talent. छोड़ देना चाहिए. इसका जो सिस्टम है ना देने का वो समझना बहुत जरूरी है. तो मैं उसमें पहली बात तो यही है. बाकी आप पढ़ लेना कि these are the shares given by the big company and who started in India? Infosys started it in India. Yeah. और कहते हैं वहां का PNB करोड़पति है इतने शेयर इकट्ठे हो गए और बड़े सस्ते देते हैं और फिर आप कईयों ने इनको जस्टिफाई किया है रूल ठीक है होने चाहिए और ये रूल कब से लागू हुए हैं 15 मई से कल से अब यहां पर ये रूल बने हैं और वो जो रूल लागू कर दिए ESOP पर ESOP कैसे चलता है ये देखिएगा Company decides to grant 5 shares to everybody. Grant करते हैं, 8 है. Then this date is vesting date. ये vesting date है. और this is called vesting period. During this period, the shareholders have to apply, give their consent, what they think, do they want to buy, purchase नहीं करने, सिर्फ उन्होंने apply application देनी है, कि लिख के एक letter देना, I accept it, I have been offered 5 shares, I accept all the 5. Some people may be offered 5,000 shares. I accept all the 5. Say the company wants them to pay 1,000 rupees per share. 1,000 rupees per share. अगर किसी को 5,000 मिल गए, तो जब 50 lakhs हो गए, maybe some people don't have 50 lakhs, they may accept less. ठीक है ना? Particularly people belonging to lower strata, they may not have money. So this is vesting period during this. They have. Now it may be 3 months, 2 months, whatever it is decided by the board. Then ये है इसे कहते हैं exercise period. ये exercise period है. यहां उन्होंने purchase कर रहे हैं 50 shares, ठीक है? इसके बाद अगर किसी ने consent नहीं दी, he will not get the shares. 100 share मिले हैं, 100 ले लिए, ठीक है? कुछ नहीं लिखा, pencil. Got it?
Now come this and ये जो कल की मुसीबत खड़ी हुई है, क्या करते थे लोग कि इस रेट को उन्होंने अप्लाई करना, दादा उनको पहले पता था कि हमें शेयर मिल रहा है 1000 का, मार्केट प्राइस जिसकी मार्केट प्राइस इज 4000, इनको 1000 का मिल रहा है, कोई नहीं खरीदता बिकॉज देयर मनी इज इन देयर बैंक अकाउंट. ठीक है, राइट नाउ द मार्केट प्राइस ऑन दिस डेट इज 4000. दे कैन बाय द शेयर, यहां खरीद रहे हैं कहीं और वो नोट कर रहे हैं 4000, 200, 300, 600, 500, 600, 5000, वेट कर रहे हैं. एंड दीज पीपल आर इनसाइडर्स. ये पॉइंट पकड़ लिया. अच्छा, अंदर बैठे हो ना तो पता है तुम्हें सब कुछ, तुम्हारी कंपनी में क्या फैसले होने वाले हैं. इवन डायरेक्टर्स हैव गॉट दी एम्प्लॉइज, वो भी है उनके पास भी, उनको तो सब पता होता है, फैसले तो उन्होंने लेने सारे. इनसाइडर हो गए और ये पकड़े गए. ये है बैकग्राउंड, तो आपको पढ़ने में कुछ इंटरेस्ट आएगा. ये लोग क्या करते थे कि यहां आके एक बेच, यहां खरीदे 3 महीने बाद 4 महीने बाद, जबकि प्राइस 4000 से 6000 हो गए, यहां खरीदे और बेच दिए. कई बार ऐसे भी बाल लगे, चला आने मेरे पास पैसे नहीं, लाओ पैसे आप दे दो मुझे, मैं खरीदता हूं. उसी वक्त ले रहे थे तो 4000. So they saved their money. Their money is earning interest in the bank. उनका अपना पैसा इंटरेस्ट तुम्हारा है, अपने पास खरीद के रख ले तो क्या होगा, इंटरेस्ट बंद, शेयर आ गया अपने पास, शेयर की कीमत बढ़ रही है, लॉस क्या हो रहा है, लॉस ऑफ इंटरेस्ट. सो अपना पैसा तो बचा के रखा हुआ है, उस पर इंटरेस्ट आ रहा है 8-9%, और ये प्राइस जो है ये बढ़ रही है. अब उन्होंने बंद कर दिया, एक रूल बताना बस क्या किया है. उन्होंने कहा है एक वर्ड यूज किया है, क्वार्टरली रिजल्ट्स. सब कंपनियां क्वार्टरली रिजल्ट्स देती हैं, क्वार्टरली रिजल्ट फर्स्ट क्वार्टर एंड ऑन विच डेट, जून ends on June 30, but their report does not come on June 30. Report कब आती होगी? July 15, 20, 30, पूरे July में बीत जाता, अगस्त में आता. So 6 months before the quarterly results, 6 months before the quarterly results, वो सेल परचेज नहीं कर सकते. 6 months before the quarterly results are announced. Let me take results are announced on 31st of July. तो जुलाई से 6 महीने पहले, 6 महीने हो गए फरवरी तक, राइट. एक कंडीशन ये, एक कंडीशन और है, 45 डेज ओवर बिफोर द रिपोर्ट ऑफ द क्वार्टरली रिपोर्ट, विंडो इज क्लोज्ड. द वर्ड विंडो हैज बीन यूज्ड फॉर दिस, द विंडो इज शट डाउन फॉर परचेज एंड सेल. एक तो वो 45 डेज और एक 6 मंथ्स, अगर टोटल लगाएं तो 7.5 मंथ प्लस रिपोर्ट आने के बाद 48 आवर्स की एक और रिस्ट्रिक्शन है. रिपोर्ट आने के बाद भी 48 आवर्स, तो 3 रिस्ट्रिक्शन विच दीज रूल्स, ये जो कल के परसों से हुआ कल से लागू है, एंड पीपल आर अप अगेंस्ट दीज रूल्स. तो ये इनसाइडर ट्रेनिंग में हम नहीं आते, और एक बात समझ में आती है, मैं ही फैसला करने वाला,
मेरे पास ही एम्प्लॉय स्टॉक है, तो मैं मुझे तो पहले ही पता है, मुझे तो सब कुछ पता है, ठीक है। वी आर 24 आवर्स इन द नो ऑफ व्हाट इज गोइंग इन द कंपनी, या तो हमें एम्प्लॉय स्टॉक देना ही बंद कर दो, और देते हो तो ये तो हमारी पावर ऑफ डायरेक्टर्स तो रहते ही टू टेक डिसीजन, हाउ कैन यू टेक इट बैक। सो देयर इज सो मच डिस्कशन गोइंग ऑन, लेट अस सी what happens, but you have to remember only one thing, three things. One thing, one is this grant date, vesting period and action plan. Vesting period is purely the application period where they have to give their consent ke kitna khareedna hai, khareedte nahi hai, paise nahi dete, theek hai, three general entry code, inko samajh lo aap, phir किसी तरह का इस पर कंफ्यूजन नहीं होगा। एक एंट्री बनती है ग्रांट डेट पर, जब ग्रांट करते हैं एक एंट्री उस पर, एक एंट्री बनती है जब उन्होंने टेंशन इंटेंशन दे दी कि हमने खरीदे, और एक एंट्री बनती है एक्सरसाइज पर। दो रेट होते हैं, एक मार्केट रेट होता है, राधर तीन, एक फेस वैल्यू, एक मार्केट रेट, और एक और नोट कर रहे हो, एक्सरसाइज रेट, मार्केट रेट, फेस वैल्यू, एक्सरसाइज रेट, तीन एंट्रीज इसकी बनती है। So that's important. Okay. So these three entries, relation अपने आप बना देना, और ये था। That's all. मुझे थोड़ा brief करना पड़ा, so many other things I want to say, but time is important. One project which I wanted to discuss with you in accountancy. That was on comparative study of cash flow statements that I have done myself. Earlier I was of the view that we have four tools of analysis in our course. Four tools of analysis. Tools are used to make a product. We don't make a project on the tools. Project on the tools is rubbish. Tools were used to make this table. A cutter was used to cut the wood. A plane, a file was used to. So these tools are used in the workshop to make a product. This is what is meant when part B, tools were introduced. They were introduced that the student should be trained to make use of the tools to create something. वो होता है प्रोजेक्ट। फिर एक कल के न्यूज़पेपर में एक कटिंग मिली मुझे, एक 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 पेज, दैट वाज पेज इकोनॉमिक टाइम्स पेज 11, ये है, इसकी एक फोटो कॉपी आपको मिलेगी। दिस इज देयर इन यस्टरडेज इकोनॉमिक टाइम्स। इकोनॉमिक टाइम्स आर यूज्ड वेरी ऑफन। सो ये है ए सोर्स मटीरियल फॉर ए प्रोजेक्ट। इस पर प्रोजेक्ट बनता है और चार चार पांच दिन में बन जाएगा फर्स्ट क्लास, एंड यू विल सी हाउ दिस इंफॉर्मेशन कैन बी यूज्ड एज एन ऑथेंटिक सोर्स मटीरियल टू हेल्प द स्टूडेंट्स टू। दिस इज आदित्य बिरला निगम एंड CBSE ऑप्टेड मी एज ए मेंबर of their committee for developing guidelines. CBSE publish कर रही है, सबने guideline की एक एक copy ले रही है, उसमें भी मैंने एक ये बनाया, लेकिन यह आदित्य नुबा उसमें पुराना वाला है, ये आदित्य नुबा कल का है, उसमें जो है वो साल एक साल छः साल पहले वाला, क्योंकि जब बना रहे थे हम उसी दिन आया, तो मैंने कहा ये ले लो, उस पर बन सकती है, इस पर बन सकती है, और क्या करना किया है,
देखिए दो पीरियड दिए हुए कंपैरेटिव स्टेटमेंट बनानी है चार खानों वाली प्रीवियस ईयर या प्रीवियस क्वार्टर ले लो आप ये करवाओ ना उनसे सो दिस कैन बी डन एज ए होमवर्क और आप भी इसको यूज कर सकते हैं और अगर जेन्युइन मिल जाए ना कटिंग ये कटिंग प्रोजेक्ट की फाइल में लगी हो तो उसका फिर मजा ही कुछ और होता है कि देखने वाला कहता है कि यस सो दिस कम्स इसका कंपैरेटिव स्टडी कीजिए देखिए सेल बड़ी है प्रॉफिट बड़ा है या क्या है ये लिखा EBITDA ये क्या होता है अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट टैक्स डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन अमोर्टाइजेशन भी डेप्रिसिएशन होती है पर होती है गुडविल पर या पेटेंट्स पर ठीक है सो ये है उसके बाद नेट प्रॉफिट है मैं दो को कंपेयर कर दूँ अगर ज़्यादा टाइम नहीं है तो कंपेरेटिव स्टेटमेंट बनाओ और इसकी रूपरेखा कैसी होगी वो अभी आप देखोगे जब मैं प्रोजेक्ट आपको दिखाएंगे एनी हाउ देखिए नेम ऑफ द प्रोजेक्ट सब में ऐसे है किसी में 9 पॉइंट बनेंगे किसी में 8 बनेंगे सो नेम ऑफ द प्रोजेक्ट ऑब्जेक्टिव ऑफ द प्रोजेक्ट इवन अगर आदित्य डोबा का भी बनाना है ना सो दैट विल बी द कंपेरेटिव स्टडी ऑफ द परफॉर्मेंस ऑफ आदित्य डोबा इन द लास्ट क्वार्टर बस कंपेरेटिव स्टडी ऑफ आदित्य डोबा इन द लास्ट क्वार्टर बस ये हेडिंग बन गया उसका वट विल बी दी ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव टू नो वेदर इट रेवेन्यू हैज इम्प्रूव्ड वेदर प्रॉफिट हैज इम्प्रूव्ड और गॉन डाउन दैट्स इट सो पीरियड ऑफ स्टडी इन दैट केस इट विल बी क्वार्टर बट इन दिस केस इन विद दिस प्रोजेक्ट इसमें भी पीरियड ऑफ स्टडी जरूर लिखना है गॉट इट देन वी हैव अबाउट द कंपनी हाँ दिस is important because students must write something about the company whose cash flow statement you are going to analyze tell them to go to google to ab dekhna so about the company zarur likhna 1 page or 2 pages enough aur ye encourage karo they should write in own handwriting rather than typing it so limit yourself within the parameters and when you are stating your objectives objectives number 2 point ऑब्जेक्टिव भी केयरफुली लिखने हैं कि क्या करना है ऐसे ही लोग मैं तारे तोड़ के ले आऊंगा अरे तारे कौन सा तोड़ के लाओ नहीं ला सकते लेकिन ये अचीवेबल प्रोजेक्ट यहां नोट कर लो ओनली अचीवेबल जो वो भी लिखवाने एक भी काफी है दो भी काफी है दे आर एक्सपोज टू दिस थिंग ओनली फॉर द फर्स्ट टाइम सो इट शुड बी इंटरेस्टिंग उनका अगर इंटरेस्ट पैदा कर दोगे तो बच्चे एंजॉय करेंगे सो सोर्स मटेरियल ये सोर्स मटेरियल है जो आपको दिया ये सोर्स मटेरियल जिसके ऊपर आपने काम करना है वो सोर्स मटेरियल है इसके ऊपर आपने टूल्स यूज करने हैं चारों टूल और भी टूल्स हैं रेशो बड़ी थोड़ी हैं आपके कोर्स में रेशोज का अंत कोई नहीं है बट देन यू हैव टू यूज ओनली दोज रेशोज विच आर परमिटेड इन द सिलेबस एज वेल एज फॉर द प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट्स में थोड़ी सी ज्यादा है ना प्रोजेक्ट्स में थोड़ी सी वो भी यूज कर लो No problem. It's your need to do it. Nothing. Whatever is permissible or admissible, possible, we use it. Then after this is there, it is to be pasted. Then comes processing. इसको कैसे करना है? इस पर काम कैसे करना है? उसके लिए processing sheets बनती हैं. वो एक दिन में एक या दो दिन में एक कैसे बच्चे बनाते हैं? Give them time 4-5 days. Your role is only of a guide. काम सारा बच्चों से करवाओ. So then last of all is conclusion let's see this name of the project analysis of cash flows of Ajanta Arts Limited for 4 years aap 5 ki le lo 6 ki le lo aur cash flow puri nahi leni suno ye teen activities hai flow from operating flow from yeah aur do operating सॉरी एक ओपनिंग एक क्लोज ठीक है तो 4 साल की 5 साल की ले फिर जो कैश फ्लो अच्छा कैश फ्लो पढ़ाने से पहले नहीं कर सकते ये पहले कैश फ्लो सिखाओ बच्चों को फिर ये होगा इतना इंटरेस्टिंग बना है ना ये आप आई एम श्योर मेरे तो कंस्ट्रेंट होते ना कई बार ज्यादा टाइम नहीं मिलता आप अगर सोच सोच के कुछ और इसमें एंगल जोड़ोगे
please tell me. That will add to my information. Then we have next is objectives. ये तीन लिखे हैं, बेशक एक लिखो. Objective is to observe how the operating, financing, inflows have been used. पैसा आता है ऑपरेटिंग से, पैसा आता है फाइनेंसिंग से. How this money is being used? इन दोनों में से बेटर कौन सी है? ऑपरेटिंग. ऑपरेटिंग से पैसा आना जो बेटर है राधे दर किसी मांगना. You see, फाइनेंसिंग, फाइनेंस मैनेजर के काम होते हैं to raise finance, finance इकट्ठी करना, पैसे इकट्ठे करना, ये finance manager का काम है. कौन कौन सी sources से करनी है, long term से कितने करने हैं, तो long term के फिर आगे कौन कौन से हैं, debenture से कितने करने हैं, bond से कितने करने हैं, short term अगर है तो वो ही. फिर दूसरा होता है उसको invest करना. तो इसमें यह है कि फाइनेंसिंग से इनफ्लो और ऑपरेटिंग से इनफ्लो, ये तो पता लग जाएगा हमें कि इनफ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज बहुत कम, मैंने तो देखी भी नहीं है किसी की नेगेटिव आई हो, आउटफ्लो आती है, लॉस हो जाए कंटिन्यूसली लॉस ही होते रहे तो फिर तो हो सकती है नेगेटिव, अदरवाइज ये तो पॉजिटिव ही होती है. हमें राइट कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग, लेकिन कोई ये नहीं है ब्लाइंडली कह दूं मैं कि कभी भी नहीं होगी, होगी क्यों नहीं, अगर कंपनी इतनी काम दे तो हो सकती है. टू नो द यूजेज ऑफ फंड्स, दैट इज हाउ द फिक्स्ड एसेट्स हैव बीन फाइनेंस्ड, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज. फिक्स्ड एसेट्स मस्ट बी परचेज फ्रॉम लॉन्ग टर्म रिसोर्सेज, फिक्स्ड एसेट्स कभी शॉर्ट टर्म से नहीं. मशीन खरीद ली शॉर्ट टर्म लोन से, अरे अभी वो यूज करने भी नहीं शुरू करी, लोग पैसा मांगने आ गए, वापस करो, कैसे वापस करो, बेच दो, यही काम करना है. सो इस तरह से फिक्स्ड एसेट्स एंड वर्किंग कैपिटल दोनों को कह देते हैं. बेस्ट सोर्स फॉर वर्किंग कैपिटल इज, वर्किंग कैपिटल यूनिट डे टू डे एक्सपेंसेस जो होते हैं, एंड देन द गेस्टेशन पीरियड ऑफ द प्रोडक्ट, ये भी ख्याल में रखना है कि आज प्रोडक्शन शुरू कर दिए, आप बनाते हैं विंटर गारमेंट्स, विंटर गारमेंट्स और प्रोडक्शन भी अगर विंटर में शुरू करते हो तो वो प्रोडक्शन का गेस्टेशन पीरियड भी देखना, उधर से विंटर खत्म हो गया और आपकी बिकेगी कब, तो बना दी पहले है, तो यू विल टेक सिक्स मंथ्स टू कंप्लीट द एंटायर प्रोडक्शन लाइन एंड यू शुड स्टार्ट इन द मंथ ऑफ जून, मे और जून. अगर शॉर्ट टर्म का लोन लेके वर्किंग कैपिटल से शुरू कर दिया तो बाय द एंड ऑफ अगस्त लोग पैसा मांगने आ जाएंगे, सितंबर तो फिर तो उनको कह दिए स्वेटर ले जाओ और बनाने ले जाओ और नहीं मिलेगा नहीं. सो वर्किंग कैपिटल की सोर्स में कितना पैसा आप, ये इसलिए बता रहे हैं कि ये भी एनालाइज करना है, आप देखेंगे कि ये इनफ्लो, इनफ्लो कहाँ कहाँ यूज की है, किसमें यूज की है, ये जस्टिफाई करना है. एक एक पॉइंट लिख दे बच्चा तो वही समझो उसे कंसेप्ट पता लग गया, सिर्फ वो ये नहीं जानता कि कैश फ्लो स्टेटमेंट ही बनानी, उसका बैलेंस निकालना और काम खत्म. एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन यही है, एप्लीकेशन का यही है मतलब. सो इफ द फिक्स्ड एसेट्स हैव बीन सोल्ड, चलिए कभी कभी पुराना हो जाए, कैन एनीबडी टेल मी, सब बता, पैसा क्या करना चाहिए, फिक्स्ड बेचने से जो पैसा आए उसका क्या करना चाहिए? दो, दूसरी मशीन खरीद लो, दूसरी मशीन खरीद लो. दूसरा, जिस लोन से पैसा ली मशीन खरीदी थी, मेरे तो समझ में दो ही आते हैं, गॉट इट? सो ये देखना है आपने कहां कहां से इंफॉर्मेशन मिलती है. ट्वेल्थ क्लास में हमें बच्चों के कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग कर, आप पांच ले लेते हो कैश फ्लो स्टेटमेंट, अगर कोई चीज अपने पास से भी बीच में ऐड करनी पड़े
जिसका इफेक्ट आपको तो पता है, बच्चों को नहीं पता। आप ऐड कर दो तीन बातें उसमें, आप दो चार बातें और ऐड कर दो, उसके बाद बच्चों से पूछो, नहीं आती तो ठीक है हम बताते हैं, ये है इसका मतलब। वो डिसीजन ठीक था या गलत था, आपने कह दिया ये मशीन बेच के व्हाट हैपेंड, वो किसी होटल में जाके खाना खाया, हो गया ना कल्याण। पीरियड ऑफ स्टडीज, ये चारों की डेटें लिखी हुई हैं, राइट। अबाउट द कंपनी, शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ द कंपनी, सेगमेंट्स, सेगमेंट्स जानते हो, सेगमेंट्स आर द प्रोडक्ट्स ऑफ द कंपनी, मारुति की 16 है, नेम्स ऑफ द कार्स, प्रोडक्ट्स ऑफ द कंपनी, कौन सी सेगमेंट अच्छी जा रही है, सबसे अच्छी काम की जा रही है, किसी को बंद कर देते हैं है? किसी को इम्प्रूव करते हैं, अब सब कारों वाले जो है ना ऑटोमेटिक बनानी शुरू कर दी उन्होंने, कोई ना कोई चीज ऐड कर देते हैं। सम फाइनेंशियल हाइलाइट्स ऑफ द कंपनी, अबाउट द कंपनी, एक पेज बनाना है, कोई बच्चों का काम है, आपने उनको कहना बनाएंगे, बनाया बनाएगा। टूल्स ऑफ एनालिसिस, एक ही टूल है वो कैश फ्लो का। नाउ हियर आर द पैरामीटर्स, ये पैरामीटर्स हैं, ये पैरामीटर्स, ये आप देखो, ये तीन पेजेस हैं पैरामीटर्स के, तीनों में ही पैरामीटर लिखा हुआ, नेक्स्ट थ्री, ये तीन हैं वही ऑपरेटिंग, ये ऑपरेटिंग की जो सोर्सेस हैं किस किस काम आती हैं, ये वो है पैरामीटर्स। इन पर आपने उनको टेस्ट करना है, क्या उन्होंने ये काम किया। अगर कोई चीज नहीं गिवन, सो दिस आई रिपीटिंग, कि आप उसमें दो चीज चीजें जोड़ दो, बीच में नीचे लिखवा दो उनको, और फिर उसी पर वो प्रोजेक्ट, कम से कम जो आपने वेबसाइट से ली हुई है वो तो जेन्युइन है, उसमें एक दो पॉइंट ऐड कर दिए, इसलिए भी युवा मेन पर्पज हमारा बच्चों को पढ़ाना है, सिखाना है, कंसेप्ट क्लियर करना। ओके, सो देन वी हैव रीपेमेंट ऑफ लोन, बिल्कुल ठीक है, रिजर्व बनाओ, ठीक है। पेमेंट ऑफ डिविडेंड, हायर गुडविल, खैर जैसे बनेगी आएगा तो उसका इफेक्ट ये होगा, गुडविल इम्प्रूव होगी। इट्स नॉट इन ए वे यूज फॉर दैट, बट इट इज ऑटोमेटिकली यूज व्हेन प्रॉफिट्स आर इंक्रीजिंग एंड इंक्रीजिंग एंड इंक्रीजिंग। देन सेकंड इज कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, इनफ्लोज एंड आउटफ्लोज, सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट, फिक्स्ड एसेट्स, इंटरेस्ट इनकम, डिविडेंड इनकम, कुछ और है, कुछ और ऐड कर दो, ठीक है, लेकिन होनी चाहिए वो उसमें। आउटफ्लोज, परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट और फिक्स्ड एसेट्स, एनीथिंग एल्स, इन्वेस्टिंग होनी चाहिए। देन यू नो अबाउट फाइनेंशियल एंड नॉन फाइनेंशियल कंपनीज, उसका भी ध्यान रखना है। देन लास्ट पैरामीटर इज कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज, कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज, इनफ्लोज, इशू ऑफ शेयर, डिबेंचर, बॉन्ड, लॉन्ग टर्म लोन्स, आउटफ्लोज, डिबेंचर रिपेमेंट, लोन्स रिपेमेंट, पेमेंट ऑफ डिविडेंड एंड पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट, और कुछ ऐड कर दो, ठीक है। अब आपने देखना है, जैसे आपके पास सोर्स मटेरियल है, वो जो चेंजेस आई हैं वो कहाँ के लिए हो सकती हैं, एक भी हो सकती है, एक से ज्यादा भी हो सकती है, राइट। सोर्स मटेरियल, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग, कैश फ्लोस, अलॉन्ग विद द ओपनिंग एंड क्लोजिंग बैलेंसेस ऑफ कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स हैव बीन पिक्ड अप फ्रॉम द साइट ऑफ द कंपनी, ठीक है। ये आगे देखो, ये चार साल के हैं और ओपनिंग बैलेंस है पहले, ओपनिंग बैलेंस, देन क्लोजिंग बैलेंस आ गया। नाउ दिस क्लोजिंग इज द क्लोजिंग बैलेंस 51,000,
ये ओपनिंग खोल गया टैक्सी है सेम साइकिल चलता रहेगा नाउ आई हैव कैश बैलेंस नीचे का कैश बैलेंस देखो कैश कैश सोचो तो ये 51,000 इट रन्स इनटू करोड़ 51,000 करोड़ और 81,000 करोड़ कैश रखा हुआ है दिमाग खराब है यानी इतना कैश किस लिए चाहिए कैश हमें वर्किंग कैपिटल के लिए चाहिए है कुछ दिमाग में आती ना बात ये कुछ कहीं गड़बड़ है ये गलत काम कर रहे हैं नेक्स्ट ईयर कितना कैश हो गया ये जो ऑब्जर्वेशन है ये लिखनी और बच्चों को समझ आ जाए नथिंग लाइक दैट आई एम नॉट गोइंग टू टर्न माय स्टूडेंट्स टू फाइनेंशियल एनालिस्ट्स नहीं कर रहे हमें कॉन्सेप्ट समझना है ऐसे काम करेंगे ना वो कमाल के नाउ व्हाट वी हैव टू डू दिस इज गिवन कम टू द नेक्स्ट पेज कैश एंड कैश इक्विवेलेंट पकड़ो देखो ये है अच्छी तरह बता दो उनको इट सीम्स दैट लॉट ऑफ मनी हैज बीन लॉक्ड इन कैश एंड कैश देखो ठीक है कितनी लॉक की है ये देखो लॉकअप 51,000 है लॉकअप आगे जहां किसी ने डांट लगाई होगी 12 में अकल आ गई 13 में फिर अकल आ गई एक बात तो ये लिखनी है नहीं ये हुई ना एप्लीकेशन दो बैलेंस शीट का कैश फ्लो बना दो क्या है अरे बच्चे कुछ सीख के जाएंगे आपके गुण गाएंगे दिस कैन बी यूज फॉर एक्सपेंशन आफ्टर कीपिंग सम मनी फॉर वर्किंग कैपिटल एक्सपेंशन करो ऐसे लो पैसे रखे हुए क्या करने इतने पैसे उसके बाद देखिए नेक्स्ट ऑब्जर्वेशन ऑपरेटिंग एक्टिविटीज देखो ऑपरेटिंग एक्टिविटी बैक ब्रिंग द बैक ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी देखो 15,000 करोड़ 20 फिर ऑपरेटिंग से इनफ्लो कम हो गई फिर बढ़ गई ग्राफ बन सकता है इनका ग्राफ बन सकता है बनवाइए विजुअल अपील आएगी उससे इन 2011 द इनफ्लो ऑफ कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी इंक्रीज्ड बाय 4,700 करोड़ This indicates 30% increase over 2001, which is good. लिख देना ऐसे ठीक है कंपेरेटिव स्टडी कर रहे हैं ना कोई जरूरत नहीं है कंपेरेटिव वो बनाने के लिए स्टेटमेंट बनाने की जरूरत नहीं है ऐसे ही करो इसमें Then we have 2012 cash inflow from operating activities decreased by 1,588 outflow हो गई anyhow then This means that the cash inflow decreased by 7.82%. This may be due to decrease in cash, decrease in sales, or higher volume of credit. उधारी बेचे जाओगे तो कैश कहाँ आएगा? ठीक है ना वो करते हैं ना working capital cash में cash operating activities में working capital का होता है ना? Current assets and current assets क्या करते हो भैया? हाँ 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 वही तो डेटर्स बढ़ते जाएंगे तो कैश फ्लो कम होता जाएगा ठीक है ना सो ये रीजन लिख देने इसमें तीसरा मैं 2013 द कैश फ्लो फ्रॉम द ऑपरेटिंग एक्टिविटीज अगेन पिक्ड अप ट्रेमेंडसली इट इंक्रीज्ड बाय 6,688 करोड़ व्हिच अमाउंट्स टू 35.74% इंक्रीज व्हिच इज रियली वेरी गुड दिस मे बी ड्यू टू रिकवरी फ्रॉम द डेटर्स ठीक है बच्चों को दो चार पॉइंट बता देने Recovery from the debtors and more and more cash sales. Over the years from 2013, the cash inflow has increased by, in all these years, by increased by 9,800 crores, which amounts to 62 point. इतनी increase हुई अपने सारे चार सालों के अंदर इसमें. अब आया observation. पहले हर एक पर comment करना है. फिर ऑब्जर्वेशन इन्वेस्टिंग एक्टिविटी पर ऑब्जर्वेशन पहले कौन सी थी पीछे ऑपरेटिंग नाउ इट इज इन्वेस्टिंग एक्टिविटी
Investing activities indicate the growth or underline this. Investing activities say company ki growth. Expansion hogi, to yahan hogi. Jada machine khareedi jayegi, to growth hogi. Indicate the growth orientation of the firm. The investment in fixed assets is increasing year after year. Dekhiye niche, 11, 12, 13 increase. This is 42%, then 119% increase, then 74.74% increase. The firm is investment minded. कह दिया आपने. And firm is investment minded. कैसे पता लगा? इन्हीं figures से है. Maximum increase in of 42% occurred in 2011, followed by 2012, when the investment increased by 190%. In 2013, it increased by 74.74%. This policy of the firm will definitely pay in the long run. The production will increase, sales will also increase, profit will also increase, and all that. Then the observation, next observation, financing activities. In 2011, cash inflow from financing increased 5032 crores, 45% over the last year. This was used partly for investment in. Underline कीजिए. Why did I say this? क्योंकि ऊपर देखा ना investment कैसे increase हो रही है, तो ये पैसा use किया होगा. Then next day 2012, there is an outflow of cash of 28,100. This is because the repayment of loan. And it may also be because of payment of dividend, क्योंकि operating में काफी पैसा आ रहा है. In 2013, there is a cash inflow of 22,733. It appears that the firm has taken more long-term loans to finance the growth activity. Growth activity means investing. अच्छा आगे देखिए, ये इससे भी अच्छा आप बना सकते हैं. ये है ऑपरेटिंग एक्टिविटी 4 साल की, और ये इन्वेस्टिंग नीचे चले गई, नेगेटिव है. ठीक है, कलर करोगे तो बहुत अच्छा बनेगा, और आप कैसे भी दिखाना चाहिए, कोई और विजुअल अपील मस्ट बी देयर इन द प्रोजेक्ट फाइल. देन ये फाइनेंसिंग देखिए, पहले 2 साल और तीसरे साल में आउटफ्लो है. और आगे देखिए क्लोजिंग कैश बैलेंस. एक ओपनिंग का भी बना सकते हैं आप. ये क्लोजिंग का मेरे हिसाब से क्लोजिंग का ज्यादा ऐसा, बिकॉज आई हैव टू डिसाइड फॉर वर्किंग कैपिटल एंड अदर डिटेल, और आल्सो टू क्रिटिसाइज व्हाई दे आर कीपिंग सो मच ऑफ कैश इन हैंड. देन वी हैव कंक्लूजन. ये है कंक्लूजन. इट हैज बीन नोटिस्ड दैट in the year 2010 and 2011, an exceptionally high amount of cash and cash equivalents have been held by the firm. The company took care of this fact and reduced it in the next 2 years. In the year 2012, though it is less than the earlier years, it is still on the higher side. Cash and cash equivalents should be sufficient for working capital needs only. The firm should, well, if it is a trading business में तो कह सकते हैं, कोई मशीन नहीं लगानी है, कोई कुछ नहीं लानी है, कोई फैक्ट्री नहीं लगानी है, कुछ नहीं लगानी है, तो ट्रेडिंग बिजनेस है, बनी बनाई चीजें लानी और बेचनी है. You get my point? There you can have an exception, वो भी लिख सकते हो. Okay, अगर ये ट्रेडिंग बिजनेस है तो ये भी हो सकता है. This is application, my dear colleagues. This is how I put it and I look at it. It should also think. The firm should invest more in fixed assets in the coming year. It should also think of paying back the borrowed money so as to reduce the interest burden. Moreover, it is also desirable in view of the higher cash inflows from operating activities, which is also the best source for working capital. Right? So, this project will be completed within 2-3 weeks. और एक अच्छा वैल्यूएबल प्रोजेक्ट इन द रियल टर्म्स ये बनाना है,
आपके 40 बच्चों में से अगर 30 भी अच्छे 30 35 भी सीख जाए आप पास, ठीक है? सो दिस इज व्हाट आई हैड अबाउट दिस प्रोजेक्ट ऑन कैश फ्लो. दिस इज समथिंग न्यू व्हिच हैज नेवर बीन डन सो फार. उस पर डिस्कशन हो सकती है, कोई किसको कैसे इंटरप्रेट करता है, कैसे इंटरप्रेट करता है. It is possible. I agree to that. So that's fine. You know, Companies Act. If we conduct a panel discussion on, say, Companies Act 2013, say in next 15 days, so how many would like to come forward to be a member of this panel? So, yeah, next 15 days. Is it fine? So, you know, feedback form is coming to you. You please write your name over there. So this topic is there, Companies Act 2013, and for say. The thing is that this project on shares, initially I introduced it long back and I promoted this project like anything in India, all over India and also in other countries where CBSE took me. That was a project on shares in accountancy. But this project now has been hijacked. They say no, it is a business project. And it should be in the business studies. And the courses committee in business studies has now put it formally in the syllabus in business studies, project on stock exchange. So I have now modified that and told everybody that this project will not be there as it is, because in accountancy, in accountancy, when we have a project, we use tools of analysis like ratios, right? Which some business study students do not know. They business students may not be studying accountancy at all. Option hai na? Business study ke saath legal study aajkal liya gaya.
उनको तो अकाउंटेंसी का पता ही नहीं है. तो हाउ कैन वी यूज सच टर्म्स विच आर इन अकाउंटेंसी इन ए प्रोजेक्ट. सो द प्रोजेक्ट ऑफ बिजनेस स्टडीज मस्ट बी ऑन बिजनेस स्टडीज. प्रोजेक्ट ऑन बिजनेस स्टडीज दैट्स इट. So this project on shares is based on the fact that we have two stock exchanges in our country, basically the Bombay Stock Exchange and National Exchange. Acha. So here is this project on business studies. So these are the parameters. You have got this, है ना? ये नहीं है. चलिए नोट करते जाओ फिर, और तो कोई जाना है नहीं, लेकिन समझ आ जाएगा. ऐसी कोई बात नहीं, जो नोट करने वाली चीज है हम कहेंगे आप नोट कर लो. देखिए बिजनेस स्टडीज है. बिजनेस स्टडी में एक है कि अगर आप किसी को ये बच्चे को बिजनेस स्टडी पढ़ाते हुए ये दिखा दोगे कि आप तो सिखा रहे हैं इससे आपके पास पैसा है, इंटरेस्ट बन जाएगा. व्हाट आर दे हियर फॉर, क्या करने आए हैं? रोटी कमानी है. अगर रोटी कमाने का साधन आप नहीं दे पाओगे और कौन देगा? कॉमर्स स्टूडेंट कभी भूखा नहीं मरेगा, पक्की बात है. कुछ ना कुछ करेगा, लेकिन गाइडेंस होनी चाहिए प्रॉपर, कि उनको एग्जांपल देनी है कि हाँ ये कुछ हो सकता है. प्रॉफिट कमाना पहला पॉइंट, प्रॉफिट अर्निंग दैट इज द बिजनेस ऑब्जेक्टिव. देयर इज मनी इन स्टॉक एक्सचेंज, इसमें तो कोई डाउट नहीं है. उनको समझाओ अगर करोड़ों लोग लगे हुए हैं इसके पीछे तो पैसा तो है, ठीक है. ज्यादा अमीर जल्दी अमीर मरने वाला खराब होगा डेफिनेटली, और पैसा मांग के उधार लेके करेगा वो भी जाएगा, और बिना किसी के कहने पर खरीदेगा, किसी के कहने पर बेचेगा वो भी डूबेगा. ये आवाज अंदर से आएगी ऑन द बेसिस ऑफ योर ओन नॉलेज, देन देयर इज नथिंग बैड. काम आ जाए. एनीहाउ Stock exchange is the financial index of the country, and follow the billions who are earning their bread and butter through stock exchange dealing. You can make your living through the dealings in shares, buying and selling. There are two stock exchanges in India, you know, National Stock Exchange and BSE. अच्छा इनका newspaper कभी देखा आपने? इनके rates आते हैं रोज, इनके रेट्स आते हैं. और इस प्रोजेक्ट के लिए मैंने रेट्स नहीं लिए, चार पांच कंपनियां छांटी, चार कंपनियों के रेट तो हर कंपनी का, किसी का 480, किसी का 580, किसी का 300, किसी का 200 शेयर के रेट थे. आई वॉज नॉट कंसर्न्ड विद दैट. क्यों? सीबीएसई ने लिख में 50,000 रुपीज ये वर्ड लिखा, 50,000 रुपए बच्चों से इन्वेस्ट कराओ, 50,000 रुपए बच्चों से इन्वेस्ट कराओ. लिखने वाले तो लिख गए, उन्हें ये नहीं बताया ये बच्चे 17-18 साल के बच्चे ये तो कर ही नहीं सकते, काम कैसे करोगे, कर ही नहीं सकते. लेकिन फिर भी हमने किया. एक चीज और बताया, अगर किसी की सोर्स हो तो जरूर करना, वो ये है एक बैंक है ICICI, सुना है ना, उन्होंने एक काम किया. एंड माय डॉटर अरविंदो कॉलेज, शी इनवाइटेड द बैंक. उन्होंने क्या किया है, उन्होंने बनाई है एक तो पैसा है ना ये 100-100 के नोट जो हमारे पास लीगल टेंडर, उन्होंने वर्चुअल मनी बनाया. They used virtual money, virtual shares, virtual demat, price जो है ना actual, वो आम नोट नहीं है, ऑनलाइन पे रखा हुआ अपना सिस्टम बनाया हुआ है, उसमें पैसे भी हैं, उसमें वर्चुअल बैंक अकाउंट भी हैं सबके. हाँ भाई कितना पैसा तेरा कि उनको दिया जाता है भाई ठीक है ये स्टडी करो, स्टॉक मार्केट की प्राइस से शुरू करो. ये पांच कंपनियां आपकी है, टाटा मोटर्स एक है. हाँ आप करोगे कितने शेयर खरीदेंगे टाटा मोटर्स की? 100 शेयर, इसका रेट है 300 रुपए, कितने हो गए?
30,000, तो 30,000 वर्चुअल मनी में पे करना है। उसके बाद तीन दिन, दो तीन दिन बाद कोई कहता जी मेरे, कोई बच्चा कहता, स्टूडेंट कहता मेरे शेयर वो बेच दो, उन्हें 32,000 में बेच दिए। सो रेट लेने एक्चुअल मार्केट पे से, मार्केट से या टीवी से रेट एक्चुअल लेने, पेमेंट इन वर्चुअल मनी और शेयर भी वर्चुअल, क्योंकि एक्चुअल शेयर तो भेज नहीं सकते, वो तो डिमांड से निकलेंगे, उन्होंने अपने वर्चुअल बनाए हुए। और फिर आईसीआई बैंक क्या करती है, जो बच्चा उस प्रोग्राम में सबसे ज्यादा कमाए इन वर्चुअल मनी, उसको वो एक अच्छा इनाम देते हैं, फाइनेंशियल में काफी पैसे का इनाम देते हैं, या बुक्स लेके देते हैं, कुछ लेके देते हैं। ये है एक दिमाग के अंदर बीज डालना उनके, कि इस तरह आज तो वर्चुअल है, कल को यही चीज एक्चुअल भी हो सकती है, लेकिन सिखाना उनको ये है, यही ऑब्जेक्टिव है इस प्रोजेक्ट का भी, कि हमने रेट नहीं किए। एक कॉलम आता है रिपोर्टिंग इकोनॉमिक टाइम्स में, उस कॉलम का हेडिंग है चेंज, कल से आज के रेट में चेंज कितनी है, व्हाट इज द चेंज। और 50,000 रुपया ये लेके चलो, ये वर्चुअल मनी है 50,000। और जब 50,000 रुपया हमने पांच कंपनियों में लगाना, 10,000 रुपया, और ये भी मान ले के पांच ही बच्चे हैं, या एक बच्चा ग्रुप का लीडर है, उस ग्रुप में 10 बच्चे हैं, तो पांच ग्रुप हो गए, तो 50 बच्चे इन्वॉल्व हो गए, लीडर एक है उनका, ठीक है। वो बच्चा, पांच बच्चे एक ब्रोकर के पास जाते हैं, ब्रोकर साहब ये है मेरी पांच कंपनियां, मेरे टीचर ने बताई हैं, इनमें 9:30 जब स्टॉक एक्सचेंज खुलती है, 9 बजे खुलती है, तो खुलते ही वो बच्चे जाएंगे, ब्रोकर साहब ये लो 10,000 रुपया, इतना ही है, एक एक कंपनी के इन्वेस्ट करो, पांचों कंपनी में 50 लगा। यू गॉट माई पॉइंट। सवेरे 9 बजे गए, पैसा जेब में है, ब्रोकर को कह दिया लगा लो भैया, कौन सी कंपनी, ये पांच खरीद लो, पैसा लग गया। वहां आधा घंटा रुकेंगे, उसके बाद बच्चे वापस आ गए, 3:30 बजे फिर जाएंगे उसी दिन, ब्रोकर को बोला जी सारे जो सवेरे खरीदे थे बेच दो, लॉस हो गेन हो बेच दो, तो रोज खरीदना है रोज बेचना है, एंड दिस बाइंग एंड सेलिंग इज बिजनेस, बिजनेस से ज्यादा आसान काम कोई नहीं है, सस्ता खरीदो और महंगा बेचो, बिजनेस स्टडीज। अंडरस्टैंड। सो देयरफॉर ये इस तरह से ये चलेगा, देयर आर टू स्टॉक एक्सचेंजेस हो गया, देन नेक्स्ट दे प्रोवाइड सोर्सेज ऑफ फाइनेंस, रेजिंग ऑफ फंड्स एंड इन्वेस्टिंग, 3 पॉसिबल प्रोजेक्ट्स टू फाइंड योर गेन बाय बाइंग एंड सेलिंग, 3 पॉसिबल प्रोजेक्ट्स, find your gain by buying and selling daily, what is your gain daily, roz khirido roz becho, prepare reports on daily changes। ab dekhiye rate actual hai, broker ko dekh ke aate hain, jo actual rate aayenge tv par ya koi bhi unhi par khareed rahe hain, unke paisa aap koi bhi mano virtual hai ya actual hai kuch bhi, then prepare reports on daily changes in the share prices through diagrammatic representation showing stability and volatility, buying on first day and selling on the last day, ye bhi ho sakta hai ke share khareed ke baithe ho, 10 din ka project hai, pehle din ja ke khareed ke le aao, 10th din bhej do, or else better it is, but I have, here it is taken is it is daily. Now next next day project plan, this is the same as in the earlier projects। देखो ये project plan वही है ना जो पहले बनाई थी, सारे project कभी भी कोई बनाना है बस यही कर दो, कोई भी project बना, देखो
प्लान बन गए. नेक्स्ट प्री रिक्विजिट्स इसके लिए क्या कुछ चाहिए आपके, वो देखते हैं क्या निकलना उसमें से. फिर सोर्स मटेरियल, प्रोसीजर टू बी फॉलोड कैसे करने हैं, प्रोसेसिंग शीट्स, पांच कंपनियां, पांच प्रोसेसिंग शीट्स, उसके बाद कंक्लूजन. अब देखिए कैसे बनाना है. नेम ऑफ द प्रोजेक्ट, अर्निंग मनी फॉर स्टॉक एक्सचेंज डीलिंग फ्रॉम फाइव कंपनीज ओवर ए पीरियड ऑफ 14 डेज का पीरियड रखा हमने, उसमें भी एक दिन छुट्टी हो सकती है. ठीक है, सैटरडे और संडे, लेकिन ख्याल रखना आपके लिए संडे एंड मंडे यूजलेस है. या आपके बच्चे तो वो जा रहे हैं उन्होंने डेली, यू कीप इट सैटरडे एंड संडे इज ओके. सैटरडे इज क्लोज, यू वोंट गो इन द मॉर्निंग. संडे इज क्लोज, यू वोंट गो इन द मार्केट. इट्स फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे. सो स्टॉक एक्सचेंज हैज समथिंग टू गिव यू टू गेट इट फ्रॉम फाइव कंपनीज ओवर ए पीरियड ऑफ 14 डेज. ये इसका नेम है, आइडिया इज सेम. स्टॉक एक्सचेंज हैज समथिंग टू गिव यू, गेट इट फ्रॉम फाइव कंपनीज. ये पांच कंपनी आपको देंगे और काम पांच कंपनियां अच्छी चुननी है. उनका पास्ट देखिए, हिस्ट्री देखिए, प्रॉफिट मेकिंग है, शेयर प्राइसेस की ज्यादा वॉलेटिलिटी है या नहीं है उसमें, अर्निंग मनी फ्रॉम स्टॉक एक्सचेंज और कोई नाम अच्छा हो. नेक्स्ट इज पीरियड ऑफ स्टडी, सॉरी नेक्स्ट इज ऑब्जेक्टिव टू आइडेंटिफाई द कंपनी विच इज द बेस्ट. पांच कंपनियों में बेस्ट कौन सी है. टू ग्रेड ऑल द फाइव कंपनी ए ग्रेड, बी ग्रेड, सी ग्रेड, डी ग्रेड अकॉर्डिंग टू द अमाउंट विच दे आर. Then to know the total earnings over a period of 10 days, 14 days में हो सकता है 10 days ही निकले, कुछ छुट्टियां निकल जाए. Over a period of 14 days, to know the total earning, कितना कमाया आप देखना है इस प्रोजेक्ट में. This is actual prices used, पता नहीं था क्या निकलना. To know the result of the entire money, if the entire money had been invested only in best company. लेकिन वो तो भाई चांस है ना, पहले तो हमें बेस्ट का पता नहीं लगेगा पांचों में से कौन सी बेस्ट है. लेकिन आप इमेजिन करो सारे हिंदुस्तान में कोई तो कोई ऐसा बंदा होगा जिसने सारा पैसा उसी बेस्ट मिल गया हो, वन इन मिलियंस, उसकी तो जिंदगी बन गई. चलो नेक्स्ट इज पीरियड ऑफ स्टडी. ये देखिए टोटल थे 14 दिन, 2 दिन बीच में 4 दिन छुट्टियां चली गई, बाकी 10 दिन बचे. ठीक है, इस तरह से पीरियड ऑफ स्टडी बन गया. नाउ ऑन दीज डेज ये है चारों कंपनियों के नाम, पांचों के है नहीं, अच्छी अच्छी छाटी है. पहले वो लेनी है कि जिनमें नुकसान होने के चांस ही बराबर रह जाए, कोई बात नहीं. तो ऐसी कंपनियां लेनी है को जिनमें ग्रोथ हो और जिनमें प्रॉफिट कमाने के. बजाज ऑटो इज देयर, भारतीय एयरटेल इज देयर. अब प्री रिक्विजिट्स देखो, ये जरा देखो प्री रिक्विजिट्स इन दिस प्रोजेक्ट. ये अकाउंट्स वाले प्रोजेक्ट में नहीं था, कई चीजें नहीं थी इसमें. इट इज प्योरली बिजनेस, बाइंग एंड सेलिंग और प्रॉफिट अर्निंग, दैट्स इट. A group of motivated students with a capital of 50,000. An enthusiastic teacher who himself or herself has sufficient experience of the stock exchange dealing, having the courage to jump into the pool rather than guiding from outside the pool. Aisa hona, ye requirement hai. Source material. Cuttings from daily economic times, from the market page showing daily percentages on all the 14 days. फॉर फाइव सिलेक्टेड कंपनीज. सारे 14 दिन नहीं, 10 दिन बैठते हैं, 10 दिन की मार्केट से कटिंग लेनी है. और नेक्स्ट इज फेयर इज, ये कटिंग हर रोज काट काट के हम. एक दूसरा कॉलम है, पहला कॉलम रेट का है, फर्स्ट कॉलम ऑन द लेफ्ट रेट का है, दूसरा कॉलम जो है छोटा सा
ये है परसेंटेज चेंज, ये सारा प्रोजेक्ट इस कॉलम पर बेस्ड है, परसेंटेज चेंज। ये परसेंटेज चेंज मुझे पता लग गया, कल मैंने पैसा इन्वेस्ट किया था टाटा मोटर्स में और टाटा मोटर्स के शेयर 2% इंक्रीज हुए, चेंज आई 2% चेंज। लिसन टू मी, टाटा मोटर के शेयर में मैंने 10,000 लगा दिया, चाहे उससे 4 शेयर आए, 10 आए, 15 आए, ब्रोकर को कहा 10 से ज्यादा एक पैसा नहीं लगाना, क्योंकि 5 कंपनी में लगाना, उसने 10 के शेयर दिए, 5 आए, 20 आए, 30 आए, जितने भी आए। माई 10,000 इज इन्वेस्टेड एंड द न्यूज पेपर रिपोर्ट सेज दैट द टाटा मोटर्स हैज चेंज्ड बाय प्लस 2%। तो 10,000 पे प्लस 2 लगा लो, 10,000 मेरा 10,000 प्लस 2 बन गया, हाउ मच विट इट बी, 200 रुपए देंगे एक दिन में। बस इस तरह से पैसा इन्वेस्ट कराओ, उसके बाद रिपोर्ट देख लो न्यूज़पेपर की, परसेंटेज चेंज देख लो, टू थिंग्स विल हैपन, आइदर इट इज पॉजिटिव और इट इज नेगेटिव। ऐसा है, ये एक्चुअल है, कई दिन नेगेटिव भी आई, पॉजिटिव भी आई। ये चीज आपने नोट करनी है और ये चलता रहा 10 दिन, कटिंग चलती रही 10 दिन, डेट्स ऊपर लगी हुई है सबके, डेट भी, ये 10 दिन की कटिंग लगाई हुई थी फाइल के अंदर, जेन्युइन चीज सारी। मेरे पास एक कॉपी भी, किसी ने बाद में देखनी हो तो एक कटिंग भी, जेन्युइन कटिंग असली भी पड़ी हुई है। अब ये प्रोसीजर, अब प्रोसीजर देखिए, रुपीज 10,000 विल बी, जैसे मैंने बताया था, सीधे जाना उसे 10,000 देने, 50,000 उन्हें कहा खरीद लो, ये सब प्रोसीजर लिखिए, रुपीज 10,000 विल बी इन्वेस्टेड इन ईच कंपनी एवरी डे एट द ओपनिंग रेट्स एंड द एंटायर होल्डिंग विल बी सोल्ड एट द क्लोजिंग रेट, भेज दे। तो ओपनिंग और क्लोजिंग में परसेंटेज चेंज आपको नेक्स्ट डे पता लग जाएगी कि इतनी चेंज आई है, वो आपका बन गया, प्रॉफिट बन जाएगा या लॉस बन जाएगा, एक चीज होगी दोनों में। सो द प्रॉफिट एंड लॉस कैन बी फाउंड बाई मल्टीप्लाइंग द इन्वेस्टमेंट ऑफ 10,000 रुपीज बाई द रेट ऑफ चेंज। नेक्स्ट, इफ द रेट ऑफ चेंज इज पॉजिटिव प्रॉफिट हो जाएगा, रेट ऑफ चेंज नेगेटिव लॉस हो जाएगा। दिस प्रोसेस विल फॉलोड बाई ऑल द 10 इन ऑल द 10 डेज बाई प्रिपेयरिंग 5 प्रोसेसिंग शीट्स शोइंग द प्रॉफिट और लॉस ऑन ईच कंपनी। At the end of 10 days, the summary can be prepared for all the 50,000. सब पांचों कंपनी में 50,000 लगे थे, उनकी समरी बनेगी। The company that gives you the maximum profit will be the best. Now आगे देखिए, ये है। Next is processing sheet. देखिए ये 10 दिन हैं, left hand side पे, ठीक है? ये 10 दिनों की percentage change है, ये copy की गई। रोज copy करनी है। Every day, it is copied from the newspaper. तो पहले दिन चेंज आई 0.6%, पैसा कितना लगा था इस कंपनी के अंदर, ठीक है? तो प्रोसेसिंग शीट 1 ACC की थी, ये ACC की, तो पहले दिन ACC 60 रुपए दे गई, दूसरे दिन ACC ने 50 दिए, तीसरे दिन बराबर कर गई, 160 रुपए का लॉस हो गया। ये एक्चुअल है ब्यूटी, दैट इज इट फ्रॉम द रियल लाइफ सिचुएशन, इमेजिन नहीं है। पहले दो दिन का प्रॉफिट 110, तीसरे दिन लॉस आ गया, कोई बात नहीं भाई, सिखाता है कुछ, दिल नहीं तोड़ना किसी का, लगे रहो। आगे देखिए 40, ये 180 देगी फिर एक दिन में, फिर 40, फिर 50, 30, फिर 240 29 जुलाई को, फिर 80 और 10 दिन में 610 रुपए, तो यही कंपनी देगी। बिल्कुल आराम से है कि चेंज इज दी, असली है चेंज। मेरे पास कटिंग पड़ी है, बाद में दिखा देंगे हम वो, उसमें वो ये जो कटिंग जोड़ी गई है, ये बकायदा न्यूज़पेपर से काट कर, ये ACC का। नेक्स्ट इज ये इसका ग्राफ बन गया, किस तरह से इंक्रीज हुई डिक्रीज हुई। फिर ये दूसरी कंपनी शॉकलैंड आ गई, ये देखो पहले दिन भी लॉस, पहले दिन डूब गया, दूसरे दिन भी लॉस, कंपनी अच्छी थी,
आ गई अपने लाइन पर 110, 220, 250, 50, 130, फिर 210 का लॉस, फिर 50, अल्टीमेटली 10 दिन में 370। ठीक भैया, ये काम पांचों कंपनियों ने किया। आगे इसका ग्राफ यही सीरीज रखो, तो पांचों कंपनियों का फिर टोटल कर लो बाद में। एक लास्ट में एक नेक्स्ट इज, ये है ओवरऑल समरी बनाई, ये समरी है, ये वही पांचों शीटों की समरी है। भारतीय एयरटेल ने कितने दिए 1650, एक्सिस ने कितने दिए 800, बजाज ने ये, एसी ने ये, और ग्रैंड टोटल 4170 रुपया 10 दिन में सच्चा कमाया, धन झूठ नहीं है इसमें कोई भी। ये लॉस भी हो सकता था, मुझे तो सिखाना है, लॉस भी हो जाता, डर के भागना नहीं है, अच्छे दिन भी होते हैं और बुरे दिन भी होते हैं, पता नहीं कब आते हैं वो भी पता नहीं। अच्छा ये देखिए ग्राफ, इसका इसका ग्राफ भी देख लीजिए, भारतीय एयरटेल से लेकर नीचे तक ओवरऑल। अच्छा एक ये ओवरव्यू, ये भी है, अच्छा है इसको भी बनाना। अल्टीमेटली इसका लास्ट कॉर्नर देखो, वो ही है 4170। इधर से टोटल कर लो तो भी वही है, इधर से करोगे तो भी वही बनेगा। दिस इज ओवरऑल व्यू डेट वाइज, लेफ्ट हैंड साइड है ये डेट वाइज, और इधर को कौन सा है, एक चार्ट जो सबको सामने आ जाता है। बस अब लास्ट पेज पे पहुंच गए हम, बिल्कुल सही है, आई एम नॉट हरिंग इट, दिस हाउ इट इज डन। ये कंक्लूजन है, इसको देखो क्या है, फर्स्ट टोटल प्रॉफिट इज मैक्सिमम इन द केस ऑफ भारतीय, ठीक है, तो बेस्ट हो गई है। ऑन डेली बेसिस 23rd जुलाई हैपेंस टू बी द बेस्ट डे, दिन देख लो 23rd जुलाई सबसे अच्छा दिन है। दे अर्नड 1460 ऑन एन इन्वेस्टमेंट ऑफ 50,000 विद ओवर 5 कंपनी, इस दिन 5 कंपनी में लगा के एक दिन में 1460 रुपए कमाए। इट टर्न्स आउट टू बी 2.92% डेली बेसिस, एक दिन का 365 से मल्टीप्लाई करो कहां जाता है आपका साल का। नेक्स्ट, द वर्स्ट डेज वर 21st, यस 310 लॉस, एंड 22nd दैट वाज 50 लॉस, यस व्हेन इन्वेस्टर्स सफर्ड अ लॉस। These losses, however, were recovered on 23rd July. Overall profit of 4,170. Now, however, earning of 4,170. फिर साल लगाया मैंने। कितने दिन बिजनेस किया? 10 दिन। कितना पैसा लगाया? प्रॉफिट कितना हुआ? 4,170. 4,070 divided by 50,000 into 100. ये 10 दिन की आ जाएगी। ये रेट कितने दिन का आएगा? 10 दिन का। इसको साल में कन्वर्ट करके देखो कहां जाता है। आपका 50,000 फिक्स डिपॉजिट में 10 दिन में क्या देता है? कुछ भी नहीं। और ये 10 दिन में 4,170 देके गया। दिस इज द ब्यूटी ऑफ बिजनेस। तो बिजनेस सिखाना है तो भैया उसे एक्चुअल लाइफ से सिखाइए, एक्चुअली सिखाइए, डेली लाइफ से लीजिए एग्जाम्पल टू एक्सप्लेन। सो यू हैव टू टेक एग्जाम्पल्स फ्रॉम एवरीडे लाइफ, whether it is a project or you are taking topic in the class, agar wo is tarah se hoga to business study banane ka mujhe kuch aur hoga. Thank you very much, my dear students. These all presentations would be available here. Certificates, what's the situation after the lunch? See, we are going to put it alphabetically on different locations, all right? On different locations we will keep it alphabetically. I'll let you know which location for A, B, C, D or something like this. So thank you so much for your time, and we'll keep meeting again and again like this. I would like to request Dr. Sir to bless us all, and thank you so much.